छेदी छेदी, ये देख मुझे ढेर सारे केकड़े के अंडे मिले हैं। अबे वो छेदी के बच्चे वो केकड़े की अंडे नहीं है, वो तो विष खोपरे के अंडे हैं। अरे नहीं रे पिल्ले, ये तो समुद्री कछुए के अंडे हैं। अरे चूहिया सच में चोमू, चल जल्दी मैं भी देखता हूँ समुद्री कछुआ के अंडे। अरे हाँ पिल्लू, इसे हाथ में तो रख कर देख कितने क्यूट है। अरे बाप रे चूहिया, ये तो वाकई में समुद्री कछुए के अंडे हैं। छेदी, हमने तो ये भी सुना है अगर ये अंडे जिसे हाथ लग जाए वो हमेशा के लिए अमीर हो जाता है। अरे हाँ ढिरू, ये अंडे वाकई में बहुत महंगे होते हैं। छेदी, अगर ऐसा हुआ तब तो हम लोग दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन सकते हैं। चलो आगे और ढूंढते हैं। पिल्लू कहाँ गया? देख वो रहा समुद्री कछुआ। अरे हाँ चूहिया, कछुआ गया कहाँ बताना जरा। पिल्लू सामने वो देख, वो रहा समुद्री कछुआ। धत तेरी के साला फिर से छूट गया आज, लेकिन इसे पकड़ कर ही रहूंगा। लेकिन उसे पहले अगर आप भी अपने माता पिता से दिल से प्यार करते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर